हेलो अब्रीवान कीटू ब्लॉगिंग में आप सभी का स्वागत है और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं image all text के बारे में तो image all text क्या है और यह कैसे अपने SEO को improve करता है और आपने WordPress सब्साइड में कैसे आप image all text लगा सकते हैं यह सारा हम discuss करने वाले हैं इस वीडियो में तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को like करना मत बुलेगा तो सबसे पहले जान लेते हैं कि image all text क्या है तो image all text as a return text है जो कि आपका जो image ट्रैक है उसमें लगता है तो मैं आपको प्राक्टिकली दिखा भी देता हूं कि image all text क्या है मैं इस वेपसाइड वेपेज को open करता हूं और यहां पर कुछ images यूज हुआ है जैसे यह एक image है और यहां पर एक image है जैसे कि laptop image तो आप इसका all text में लिख सकते हैं जैसे एक laptop और आप इसका description भी लिख सकते हैं जैसे image all text और what is image all text तो अगर मैं इसको inspect करूंगा और इनका image all text चेज़ करेंगे तो हमको पता चलेगा कि इसका all text किया है और आप देख सकते हैं जो all text है ओमेन एडिंग all text to an image और वेब पेज तो यह जो image को पूरा describe करके लिखा है all text में तो हम एक कोई दूसरा website open करते हैं और चेक करते हैं उन लोगों ने क्या-क्या all text लगाया है तो मैं यहां पर search कर लता हूं जैसे what is SEO and मैं यह post open कर लेता हूं what is SEO search engine optimization मैं यहां पर इसको inspect करता हूं और यहां पर check करते हैं all text में आप देख सकते हैं यह all text में लिखा है what is SEO search engine optimization तो आप यहां पर all text में अपना keyword भी डाल सकते हैं तो जब भी कोई भी बंदा search करेगा जैसे what is SEO तो मैं अगर इसको search करूंगा what is SEO search engine optimization यहां पर google पर search करूंगा और image section में वही image top पर rank कर रहा है तो all text क्या करता है Google को बताता है कि यह image किस बारे में है तो आप जरूर कोई भी image डाल रहे हैं अपने web page पे तो all text जरूर इस्तमाल करें तो चलिए देखते हैं कि आप अपने wordpress website पर all text को कैसे इस्तमाल कर सकते हैं तो मैं यह dashboard पर आ गया हूं और कोई भी pages को open करता हूं और अगर मैं search करता हूं कोई भी images यूज हुआ है या नहीं तो मैं यहां पे about us page को open किया और मैं इसको close कर देता हूं यह वाला image है तो अगर मैं इस image को click करूंगा तो यहां पर all text का option होगा और आप देख सकते हैं all text का option यहां पर आ रहा है और यह जो advanced image block यूज कर रहा है अस्ट्राथीम में तो अगर मैं कोई भी simply simple image को अगर add करके दिखा हूं तो मैं post पर जाता हूं यहां पर मैं add new करता हूं यहां पर मैं plus करके एक image block set करता हूं उसके बाद कोई भी image को मैं media लाइबरी ट्रेप पर share कर देता हूं जैसे यह वाला image है मैं इसको select किया और यहां पर आगर आप image पर click करेंगे तो यहां पर right side में settings पर all text का option मिल जाएगा तो आप इस image को describe करके यहां पर all text field में लगा सकते हैं तो मैं इसको publish कर देता हूं और उसके बाद back करते हैं अगर आपके पास multiple post है और बहुत सारा post है और आप भूल गए हैं कुछ-कुछ images में all text दालना तो आप उसको भी automate कर सकते हैं rank math plugin की मदद से तो अगर मैं rank math plugin पर जाओंगा so rank math एक SEO plugin है जो की आपको all text लगाने में help करता है तो यहां पर अगर आप advanced mode पर जाएंगे तो यहां पर आपको आपको एक option मिलेगा image SEO तो इसको हम turn on करेंगे और उसके बाद मैं settings पर क्लिक करूंगा यहां पर आपको एक option मिलेगा add missing all attribute तो इसको all text attribute missing आए और आपको website में नहीं आएगा तो मैं इसको save कर देता हूं तो आपको पता लगया होगा कि all text कैसे लगाना है और all text का क्या benefit है तो अगर आपके website का images वह image search में rank करें तो आप all text को जरूर अच्छे से लगाए और उसको अच्छे से describe कीजिए जिसे आपका जो main blog post का keyword आप उसको image के all text में लगा सकते हैं और image को अच्छे से describe करेंगे तो Google वह image को automatically pick करके Google search में दिखाएगा तो all text को लगाना तो must है SEO के लिए तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like किजिएगा और अगर आपको पास कोई भी doubt है इस वीडियो के बारे में तो आप हमें comment section में बदा सकते हैं तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए good bye